नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल फर्स्ट चैनल में आपका एक बार से फिर से स्वागत है। और यहाँ हम लेकर आए हैं ये रेलवे में बहुत जल्द ही कुछ वैकेंसी निकलने वाली हैं। इसके बारे में देखो, समाचार पत्र में भी ये विज्ञापन निकला हुआ है, आप इसको पढ़ सकते हैं। इसमें दिया है युवाओं को रेलवे में नौकरियों की सौगात। देखिए, बेरोजगार युवाओं के लिए नया साल 2018 रेलवे में बड़े पैमाने पर नौकरियों की सौगात लेकर आया है। रेल मंत्रालय अपने विभिन्न जोनल में 70,000 से अधिक चतुर्थ श्रेणी के खाली पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसके अलावा लगभग 20,000 रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ पद पर कांस्टेबल की भर्ती होगी। आरपीएफ में 10% महिला कांस्टेबल की भर्ती की जाएगी। रेलवे बोर्ड के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि सभी 17 जोनल रेलवे में 72,000 पदों पर भर्ती करने संबंधी अधिसूचना जारी हो जाएगी। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने रेलवे में रिक्त पदों को लेकर जानकारी मांगी थी। इसमें पता चला है कि रेलवे में संरक्षक वर्ग जैसे गैंगमैन, कीमैन, खल्लासी, गेटमैन, पॉइंटमैन आदि 1,30,000 से अधिक पद खाली पड़े हुए हैं, जिससे सुरक्षित ट्रेन परिचालन में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। इसको देखते हुए रेल मंत्री पीयूष गोयल जी ने 72,000 पदों पर भर्ती के आदेश दिए हैं। और इन्होंने बताया कि 50,000 पदों को रेलवे रिक्वायरमेंट सेल RRC के द्वारा भरा जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये जानकारी लेकर आए थे, इसके लिए आप तैयारी शुरू कर दें और इसमें फॉर्म भर सकते हैं। बहुत जल्दी ये वैकेंसी आने वाली हैं। ठीक है, धन्यवाद। और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।